गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, माई इंग्लिश कंपेनियन इज़ योर न्यू बुक फॉर इंग्लिश फॉर योर सिक्स क्लास स्टूडेंट्स. माई इंग्लिश कंपेनियन, यू विल बाय दिस बुक माई इंग्लिश कंपेनियन अकॉर्डिंग टू योर न्यू सिलेबस. ओके स्टूडेंट्स, नाउ इन दिस चैप्टर, इन दिस बुक वी विल स्टार्ट अवर फर्स्ट चैप्टर एंड वी हैव दीज कंटेंट्स. आई शो द पिक्चर ऑफ दिस. ठीक है बेटा, इसके बाद नाउ वी आर ऑन अवर फर्स्ट लेसन, द फार्म हाउस काउस. ठीक है बेटा, लेसन नंबर वन देखो. फर्स्ट शुरुआत जो है देखो, प्री रीडिंग के बारे में इन्होंने क्या है, प्री रीडिंग. इन इट्स प्री रीडिंग डिक्शनरी रेफरेंस लर्निंग न्यू वर्ड्स. दे आर आस्किंग टू यू, यू विल यूज डिक्शनरी टू फाइंड आउट वर्ड्स ऑफ दिस चैप्टर्स. ठीक है, एंड दीज वर्ड्स आर आल्सो गिवन, बट यू कैन, if you have any problem regarding the word difficult words, then you can find out from the dictionary, but I also give you the meaning of each and every word. Theek hai beta, so dictionary reference learning new word activity. First, look up the following word in the dictionary. You should seek the following information about the words and put them in your words notebook. Beta ek hi keh rahe ya, kende ke look ਤੁਸੀਂ ਡਿਕਸ਼ਨਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਇਹ ਚੈਪਟਰ ਹੈ, ਲੁੱਕ ਅਪ ਦ ਫੋਲੋਇੰਗ ਵਰਡਸ ਇਨ ਅ ਡਿਕਸ਼ਨਰੀ, ਯੂ ਸ਼ੁੱਡ ਸੀਕ ਦ ਫੋਲੋਇੰਗ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਅਬਾਊਟ ਦੀ ਵਰਡ, ਪੁੱਟ ਅਪ ਦੈਮ ਇਨ ਯੋਰ ਵਰਡਸ ਨੋਟਬੁੱਕ. ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵਰਡਸ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਡਿਕਸ਼ਨਰੀ 'ਚੋਂ ਫਾਇੰਡ ਆਊਟ ਕਰੋ. ਹੋਰ ਵੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੀ, ਹੋਰ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਅਤੇ ਇਹ ਜੋ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਡਿਕਸ਼ਨਰੀ 'ਚੋਂ ਫਾਇੰਡ ਆਊਟ ਕਰਕੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਨੋਟਬੁੱਕ 'ਤੇ ਉਤਾਰਨਾ ਹੈ. ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚੇ, ਮੀਨਿੰਗ ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸਾਰਾ ਸੈਂਡ ਕਰਾਂਗੀ, ਮੀਨਿੰਗ ਆਫ ਦੀ ਵਰਡ ਐਜ਼ ਯੂਜ ਇਨ ਦੀ ਲੈਸਨ. ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਮੀਨਿੰਗ ਜਿਹੜੇ ਆ, ਹੁਣ ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਟੋਪਿਕ 'ਤੇ. ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਨਾਊਨ, ਪ੍ਰਨਾਊਨ, ਐਡਜੈਕਟਿਵ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਇਓ, ਚੈਪਟਰ ਵਾਈਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਇਓ. ਕੋਈ ਵੀ ਲੈਸਨ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰੈਮਰ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ, ਹਰ ਇੱਕ ਲੈਸਨ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਊਨ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਕੋਈ ਪ੍ਰਨਾਊਨ ਦੱਸਦਾ ਸੀ, ਕੋਈ ਐਡਜੈਕਟਿਵ ਦੱਸਦਾ ਸੀ. ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਲੈਸਨਸ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਸਭ ਕੁਝ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਇਓ, ਕੋਮਨ ਨਾਊਨ, ਪ੍ਰੋਪਰ ਨਾਊਨ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਨਾਊਨ ਵੀ ਪੜ੍ਹੇ, ਤੁਸੀਂ ਐਡਜੈਕਟਿਵ ਵੀ ਪੜ੍ਹੇ. ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚੇ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਅਸਲ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਣੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਬੇਸਿਕ ਵੀ ਬਣੇਗਾ. ਸੋ ਆਪਣੀ ਗ੍ਰੈਮਰ ਨੂੰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਦੇਣਾ ਬੱਚੇ, ਅਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਵਰਡ ਜੋ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਆਈਡੈਂਟੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਦੈਟ ਵਰਡ, ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ, ਆ ਹੈਵ ਅ ਵਰਡ ਬਿਊਟੀਫੁਲ. ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟਾ, ਯੂ ਸ਼ੁੱਡ ਨੋ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦਿਸ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਵਰਡ ਇਜ਼ ਅ ਨਾਊਨ, ਵਰਬ ਔਰ ਐਡਜੈਕਟਿਵ. ਕੀ ਹੈ ਬਿਊਟੀਫੁਲ? ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਐਡਜੈਕਟਿਵ. ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਵਰਡ ਜੋ ਹੈ ਐਡਜੈਕਟਿਵ ਹੈ. ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚੇ, ਹੁਣ ਜੋ ਵਰਡ ਹੈ ਕਾਉ, ਕਾਉ ਕੀ ਹੈ? ਕਾਉ ਨਾਊਨ ਹੈ. ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਾਰਟ ਆਫ ਸਪੀਚ. ਠੀਕ ਹੈ, ਵਰਡਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ ਕੋਈ ਵਰਡ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਕੀ ਹੈ. ਚਲੋ ਅੱਗੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਜਰਾ, ਮੀਨਿੰਗ ਅੱਗੇ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪ੍ਰੋਨਾਸੀਏਸ਼ਨ ਦ ਟੀਚਰ ਮੇ ਰੈਫਰ ਟੂ ਡਿਕਸ਼ਨਰੀ ਔਰ ਦ ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨ ਔਰ ਫੋਰ ਕਰੈਕਟ ਪ੍ਰੋਨਾਸੀਏਸ਼ਨ. ਚਲੋ ਸਰ, ਅੱਗੇ ਸਪੈਲਿੰਗ ਦੇਖੋ. ਫਸਟ ਵਰਡ ਹੈ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਨਾ. ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਨਾ ਹੈ. ਆਈ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਯੋਰ ਹਾਰਡ ਵਰਕ. ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟਾ, ਸੋ ਅੱਗੇ ਲੋਫ ਕੀ ਹੈ? ਲੋਫ ਹੁੰਦਾ ਰੋਟੀ ਦਾ ਟੁਕੜਾ, ਬ੍ਰੈਡ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਲੋਫ ਬੋਲਦੇ ਆ. ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਲੰਪ ਕੀ ਹੈ? ਪੀਸ ਆਫ ਸਮਥਿੰਗ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੀਸ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ, ਜਿਸੇ ਵੀ ਕੈਨ ਸੀ ਪੀਸ ਆਫ ਏ ਮੱਡ, ਮੱਡ ਦਾ ਪੀਸ ਹੋ ਗਿਆ. ਸੋ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਕ੍ਰੀਏਚਰ. ਕ੍ਰੀਏਚਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੀਵ ਜੰਤੂ. ਮੂਵਿੰਗ, ਮੂਵ ਕਰਨਾ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਦੂਸਰੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ. ਚੀਜ਼ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਬੇਟਾ? ਪਤਾ ਹੀ ਹੋਏਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਪਨੀਰ ਹੁੰਦਾ. ਡਿਲੀਸ਼ੀਅਸ ਕੀ ਹੈ? ਡਿਲੀਸ਼ੀਅਸ ਹੁੰਦਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਦੀ, ਬਹੁਤ ਸਵਾਦੀ. ਅੰਡਰਨੀਥ, ਅੰਡਰਨੀਥ ਹੁੰਦਾ ਆ ਨੀਚੇ ਵਾਲਾ, ਬਿਲੋ, ਹੇਠਾਂ. ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟਾ, ਇਹ ਸੀ ਸਾਰੇ ਵਰਡ ਤੁਹਾਡੇ. ਨੈਕਸਟ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਰੀਡਿੰਗ, ਲੈਟ ਅਸ ਰੀਡ ਦਾ ਸਟੋਰੀ. ਸਟੋਰੀ ਕੀ ਹੈ ਬੇਟਾ? ਰਜਿੰਦਰ ਗੋਟ ਵੈਰੀ ਹੈਪੀ ਦੈਟ ਹਿਸ ਪੇਰੈਂਟਸ ਹੈਡ ਬੋਟ ਅ ਫਾਰਮ ਇਨ ਏ ਵਿਲੇਜ ਵੇਅਰ ਦੇ ਵਰ ਮੂਵਿੰਗ ਫਰੋਮ ਅ ਸਿਟੀ. ਕਹਿੰਦੇ ਰਜਿੰਦਰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਸੀ ਕਿ ਉਹਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਫਾਰਮ ਖਰੀਦਿਆ ਆ. ਫਾਰਮ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ? ਜਿੱਥੇ ਪਸ਼ੂ ਵਗੈਰਾ ਰੱਖੀਦੇ ਆ ਬੇਟਾ, ਕੈਟਲਸ ਰੱਖੀਦੀਆਂ. ਸੋ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਰਜਿੰਦਰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਸੀ ਕਿ ਉਹਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਫਾਰਮ ਖਰੀਦਿਆ ਆ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣਾ ਆ, ਮਤਲਬ ਖਰੀਦਿਆ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ. ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਸ਼ਹਿਰੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਰਹਿਣ ਵਾਸਤੇ. ਠੀਕ ਹੈ, ਵੇਅਰ ਦੇ ਵਰ ਮੂਵਿੰਗ ਫਰੋਮ ਅ ਸਿਟੀ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਉਹ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਮੂਵ ਕਰਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ. ਇਟ ਵਾਜ਼ ਸੋ ਡਿਫਰੈਂਟ
देखो बच्चे, कोई इंसान शहरों में जो तो पिंड में आता है, माहौल सारा कुछ चेंज होता है। सो कहते कि बड़ा वातावरण से सारा कुछ अलग से, इट वॉज सो डिफरेंट। देयर वर स्मॉल ग्रीन लेन्स इंस्टेड ऑफ बिजी स्ट्रीट, बिग ट्रीज इंस्टेड ऑफ टॉल बिल्डिंग्स एंड लॉट ऑफ एनिमल्स एंड बर्ड्स। कहते कि देयर वर, हुण देखो इस लाइन दे मीनिंग की है, देयर वर स्मॉल ग्रीन लेन्स, हरिया हरे मतलब वी कैन से लेन्स वैसे होंदा गलियां, हरिया भरिया गलियां सी, क्योंकि हर जगह ते हरियाली सी। कित्थे भला? पिंड दे विच। केदी बजाए? इंस्टेड ऑफ दा मतलब हुंदा है दे बजाए। ठीक है बेटा, इंस्टेड ऑफ दा मतलब हुंदा है दे बजाए, मतलब कि एदी जगह ते बिजी स्ट्रीट, क्योंकि वो शहर चो आए ने, शहर दे विच तो स्ट्रीट्स बिजी हुंदियां आ, पर इत्थे की है, इत्थे लेन्स जिहड़ियां वा वो ग्रीन ने। सो अगे की कह रहा है, पिंड दे विच होर की हैगा सी, बिग ट्री सी, वड्डे वड्डे दरख्त हैगे सी, इंस्टेड ऑफ टॉल बिल्डिंग, वड्डियां वड्डियां जिहड़ियां शहर दे विच बिल्डिंग्स सन, उहदी जगह ते पिंड विच की सी, वड्डे वड्डे दरख्त सन। दसदा पिया आ पिंड दा पूरा विस्तार दसदा पिया, पिंड दे विच कि किस तरह की जिंदगी होंदी, तुहानू तो सब पता ही है बच्चे। एंड अ लॉट ऑफ एनीमल्स एंड बर्ड, बहुत सारे जानवर ते पंछी सन। राजेंद्र काउंटेड द एनीमल्स एंड सेड टू हिज मदर, कहिंदा कि राजेंद्र जो है ना, उन्हें ना जानवरों की काउंटिंग की, तो अपने मदर नू कहा, देयर आर 32 गोट्स इन द फील्ड एंड 6 लिटल किड्स, मॉम सेड राजेंद्र टू हिज मदर। कहिंदे देखो बच्चे, इत्थे की है, राजेंद्र ने एनिमल्स की काउंटिंग की, अपनी मदर नू कहा, कहिंदे कि 32 गोट्स ने कित्थे फील्ड्स विच खेतों के विच, 32 गोट्स ने ते 6 उन्होंने लिटल किड्स ने, बच्चे ने, मॉम अपनी मदर नू कहा, सेट राजेंद्र टू हिज मदर। ठीक है, मदर राजेंद्र ने अपनी मदर नू कहा, की कहा, 32 गॉड्स ने, की ने, 32 गॉड्स ने ते 6 लिटल किड्स ने, एंड देर आर 9 हॉर्सेस एट द फार्म। फार्म दे उत्ते की हैगा, फार्म दे उत्ते 9 हॉर्सेस ने, 9 घोड़े ने, एंड आई सा 2 रैबिट्स दिस मॉर्निंग, अते इस सवेर मैं 2 रैबिट्स भी देखे। रैबिट की होंदे आ खरगोश, ठीक है, रैबिट्स भी देखे, एंड अबाउट 12 डक्स, फिर की है, कहिंदे कि मैं 12 बत्तखां जो है डक्स भी देखियां। हुण देखो बच्चे, इन्हां दी काउंटिंग आई थिंक सो कि क्वेश्चन विच भी आएगा, पहली चीज़ सी 32 गॉड्स, फिर उहदे 6 किड्स, फिर इस तो बाद उन्हें 9 हॉर्सिस देखे, फिर उन्हें 2 रैबिट देखे, 12 डक्स देखियां, ये सारा तुहानूं काउंटिंग पता होनी चाहिए है। आई कुड नॉट काउंट दैम प्रॉपरली बिकॉज दे वर वुड नॉट स्टे स्टिल इन वन प्लेस। कहिंदे कि किदा, आई कुड नॉट काउंट दैम प्रॉपरली, मैं उन्होंने सही तरह काउंट नहीं कर पाया, क्योंकि दे वुड नॉट स्टे स्टिल इन वन प्लेस, क्योंकि एक जगह पर रेंदे नहीं ही सी, सो इस करके मैं उन्होंने प्रॉपर उन्होंने काउंटिंग कर नहीं पाया। ठीक है, सो कह रहा है, द हैंस वुड आलसो नॉट स्टे स्टिल, हैंस जड़ियाँ हैगी सी, ठीक है, इतने उन्होंने देखो बच्चे, क्योंकि फार्म से तो पशु कुछ भी जानवर वगैरह रखे जा सकते सी, तो इस करके द हैंस वुड आलसो नॉट स्टे स्टिल, जड़िया हैंस है, तुम्हें पता ही ना हैंस क्यों दिया, या हैंस तो वो भी नहीं एक जगह पर टिक के बहनियाँ, आर नॉट स्टिल स्टे होंगे ठहरना, स्टिल एक जगह पर ठहर दिया नहीं है। फिर बेटा देन देखो बच्चे, दिस इज ए पिक्चर, दिस पिक्चर इज शोइंग टू यू। ठीक है बच्चे, किस तरीके नाल अपना चारा ले रही हैं। ओके, आगे की होया, वट अबाउट द काउ सेट हिज मदर, मदर ने कहा, काउस बारे तू की कह रहा है, हैव यू काउंटेड दोस, कि तू उन्होंने भी काउंटिंग की है। आई डू नॉट लाइक काउ सेट राजेंद्र, राजेंद्र कहते मैं नहीं काउस की काउंटिंग करना पसंद करता, आई डू नॉट लाइक काउ, लाइक काउ, मैं काउस नू पसंद नहीं करता। ठीक है, राजेंद्र ने कहा, दे हैव बिग हॉर्न्स, उन्होंने वड्डे वड्डे सिंग होंगे है, दे रोर एट मी, वो मेरे ते गर्ज दी है, एंड ओ नो, देखो इत्थे उन्हें कहा मैनू काउ पसंद नहीं है, उन्होंने वड्डे वड्डे सिंग होंगे है, तो आ दे रोर एट मी, कहते मेरे उत्ते रोर कर दी गरजदियाँ। अगों की होया, अगों की मदर उन्होंने की कहें, ओ नो सैड हिज मदर, लायंस रोर, कहें बच्चे रोर तो कौन करता है, गरजदा कौन है, देखो तुहानू इत्थे जदों तुसीं पढ़िया होएगा तुहानू होएगा कि रोर करदे आ बेटा, कहिंदे है कि शेर गरजदे हुंदे है, काउस थोड़ी गरजदियां आ, काउस दी जिहड़ी जो काउस दी वी कैन से
जो गांगा कर दिया वा जो काकाउस बोल है ना उन्हों से बोल दिया मुँह बोल दिया। ठीक है बच्चे, लायंस स्टोर कर दिया या काउस थोड़ा काउ तो मुँह कर दिया। सो वैल इट साउंड्स जस्ट लाइक लायंस टू मी, सेड रजिंदर। कहते कि रजिंदर कहता है किदा वो तो इस तरीके साउंड कर दिया वा जस्ट लाइक लायंस टू मी, जिदा शेर साढ़े अगे गरजदे आ उदा ही कर दिया है उदा ही मतलब वो सोच रहा है इस तरह। आई डो नॉट लाइक द काउ एट ऑल दे आर बैड। कहते कि अगों रजिंदर कहना मैंने बुरी तरह काउस नहीं पसंद क्योंकि बहुत बैड होंदिया है। नो अगो मदर कह रहे दे आर वेरी गुड फ्रेंड्स, बहुत अच्छे फ्रेंड्स होंगे आ। दे गिव अस डिलीशियस गिफ्ट। देखो बच्चे उन्होंने मदर ने कहा सानू बहुत ही स्वादी गिफ्ट्स दिंदियां आ। मदर ने कहा इस तरह शी टुक डाउन अ जग ऑफ मिल्क। मदर ने की किया एक जग दुध का लेके आए। शी पोर्ड इट इन टू ए मग, तो दुध नू मग दे विच पोर कर दिता। पोर की हुंदा एक जगह तो दूसरी जगह दे विच जिवें एक जग दे विच भावें पानी आ जां दुध है कोई भी तरल पदार्थ है जो असी एक चीज़ तो दूसरी चीज़ दे विच शिफ्ट कर रहे हुंदे ना बेटा एक है ना जिहड़ी चीज़ वी कैन से जैसे वाटर टाइप थिंग चीज़ आ उहनूं एक जगह तो दूसरी जगह जो पाने आ ना जदों वह चीज़ पाउण नूं कहिंदे आ पोर करना। पानी पाना जां दुध पा रहे एक जगह तो दूसरी जगह दे विच पोर कर रहे हैं पाते पाए हैं। सो इट शी पोर्ड इट इन टू अ मग एंड गिव इट टू रजिंदर। फिर उन्होंने दुध जड़ा है रजिंदर नूं दिता। ही ड्रिंक इट, उन्हें दुध पी लिया। सो डिड दैट कम फ्रॉम द काउ, ही आ सो ठीक है कहिंदा कि ओके कहिंदा आ कि ए भी काउ जो है काउ तो दुध आंदा है। ही आस मदर नोडड, मदर ने अगों नोडड किया। नोडड का मतलब की हुंदा आ, नोडड का मतलब हुंदा है सिर हिलाना। सिर हिलाण का मतलब किस तरीके ने सिर हिलाना, एग्री करना किसी की गल नू जदों सहमति देती है मतलब की है नोडड करना एग्री करना। सो आगे वैल इट वॉज सिंपली डिलीशियस, कहते कि यह तो सिंपली स्वादी है। ठीक है बेटा ऐसी इतों तक तुहाडा लैसन। वैल इट वॉज कहते वैल ठीक है मतलब सिंपली डिलीशियस है बेटा। बाकी जो तुहाडा ए पैरा या आफ्टर इट दिस वेज ठीक है, इन योर नैक्सट क्लास आई विल कंप्लीट दिस लैसन। ठीक है बच्चे, तो अगे तुहानू जिहड़ा मैं काम देन जा रही हाँ वो ये है कि तुसी इस लैसन नू चंगे तरीके दे नाल इहदी रीडिंग करनी आ, अच्छे तरीके नाल लैसन नू समझना आ। जदों तुहाडियां मैं लिंक सेंड करांगी दैन मैं तुहानू पुछना आ कि वट एवर यू हैव रीड इन द चैप्टर एंड आई आस्क द मीनिंग मतलब वर्ड्स पुछांगी तुसी मीनिंग दसोगे। ठीक है, इस तरीके नाल लैसन नू चंगे तरीके नाल बेटा पढ़ लियो। ठीक है, थैंक्स अ लॉट फॉर ऑल दिस। ओके स्टूडेंट।